सियावर रामचंद्र की जय। जड़ चेतन गुण दोषमय विश्व कीन करतार। संत हंस गुण गाहि पय परिहर बारि विकार। विधाता ने जड़ चेतन विश्व को गुण दोषमय रचा है। इसमें गुण भी हैं और दोष भी हैं, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। सियावर रामचंद्र की जय। अस विवेक जब देय विधाता तब तज दोष गुण ही मनोराता। काल स्वभाव कर्म बरियाई भलो प्रकृति बस चको भलाई। विधाता जब इस प्रकार का विवेक देते हैं तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त हो जाता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारि हरिजन जिम लेहि उदलि दुख दोष विमल जसु देहि। खलौ करहि भल पाए सुसंगु मिटय न मलिन स्वभाव अभंगु। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। श्री राम। लखि सुबेख जग वंचक जीव बेश प्रताप पूजे अहि तेऊ। घेरहि अंत न होय निबाहु काल ने में जिम रावण राहु। जो ठग हैं उन्हें भी अच्छा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंततः उनका कपट नहीं निभता, जैसे काली ने रावण और राहु का हाल हुआ। श्री राम। तीनों ने कपट वेश धारण करके साधु संत का वेश रखा था। अंततः उनका तीनों का, काली नेम का, रावण का और राहु का कपट नहीं चला। कियहु कुबेश साधु सन मानु जिमे जग जामवंत हनुमानु। हानि को संग सुसंगति लाहु लोकहु वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़ाई रज पवन प्रसंगा की चई मिलाय नीच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी सुमिरहि राम देहि गनगारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। श्री राम। संत महिमा चल रही है। धूम कुसंगति कारख होई लखिए पुराण मंजु मस सोई। सोई जल अनल अनिल संघाता होई जलद जग जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं कालिख कहलाता है, वहीं धुआं सुंदर स्याही होकर के पुराण लिखने के काम में आता है, और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। श्री राम। ग्रह भेषज जल पवन पट पाए को जोग सुजोग। होहि को वस्तु सुवस्तु जग लखहि सुलक्षण लोग। ग्रह, औषधि, जल, वायु और वस्त्र, ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। श्री राम।
सम प्रकाश तम पाक दुहें, नाम भेद वेद कीन, शशि शोषक पोषक समझी, जग जस अप जस दीन। महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को उसको घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया। श्री राम। जड़ चेतन जग जीव जत, सकल राम मैं जान, बंदहूँ सबके पद कमल, सदा जोर जुग पान। यहाँ पे गोस्वामी तुलसीदास जी ने ब्रह्म ज्ञान की बात कही है। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राममय जानकर मैं उन सब के चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। श्री राम। यह भाव अगर जगत के जीव में आ जाता है तो फिर कहाँ की ईर्ष्या और कहाँ का द्वेष। सब राममय है, स्वयं भी राममय और संसार राममय, फिर कैसा अंतर, कैसी बुराई, कैसी ईर्ष्या। गोस्वामी तुलसीदास जी को कोटि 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 नमन, बंदन अभिनंदन चरण। देव धनुज नर नाग खग, प्रीत पितर गंधर्व, बंदौ किन्नर रजनिचर, कृपा करहूँ अवसर। देवता दैत्य मनुष्य नाग पक्षी प्रेत पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 जाति जीव जल थल नभवासी, श्री राम मैं सब जग जानी, करऊँ प्रणाम जोर जुग पानी। जानी कृपा कर किंकर मोहू, सब मिल करहूँ छाड़ छल होहू। निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही, ताते विनय करहूँ सब पाही। वाह। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के जीव जल पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीताराम मैं जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपनी बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। बहुत सुंदर। करन सहाहु रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोर चरित अवगाहा। सूझ नई कौ अंग पाऊ, मनमति रंक मनोरथ राऊ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री रामचंद्र जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा है। कितनी सरल बात लिख दी है सरल शब्दों में गोसाई जी ने। उनको अपने ज्ञान का लवलेश मात्र अहंकार नहीं है। मति अति नीचे ऊंचे रुचि आछी, और चाहे अमय जग जुरे न छाछी। और छमी ही सज्जन मोर डिठाई, सुनहि बाल वचन मन लाई। श्री राम। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाहे को अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी ढिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे वचनों को मन लगाकर सुनेंगे। वाह। जय हो प्रभु, जय हो गोस्वामी तुलसीदास जी। लवलेश मात्र भी अपने विद्या का अहंकार नहीं है। जिन्होंने स्वयं शिव जी, हनुमान जी और राम लक्ष्मण के दर्शन किए हों, उनकी कृपा पाई हो, उसके बावजूद भी वह व्यक्ति ऐसा लिखे तो वह व्यक्ति नहीं हो सकता, वह परब्रह्म ही है।
जो बालक कहे तो तारी बाता, सुनहि मुदित मन पित अरु माता। हंसे हहीं कूरे कुटिल कुबिचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, हंसेंगे सिरम। निज कबेत कहीं लाग नानी का, सरस हो अथवा अति फीका। जे पर भनत सुनत हर शाही, ते बर पुरुष बहुत जग नाही। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं है श्री राम। जग बहु नर सर सरी सम भाई, जे निज बाढ़ी बढ़हि जल पाई। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देखे पूर विधु बाढ़हि जोई। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं। समुद्र सा तो कोई सा एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर उमड़ पड़ता है श्री राम। भाग्य छूट अभिलाष बढ़े, कराऊं एक विश्वास। पे सुख सुनि सुजन सब, खल करी हहीं उपहास। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। खल परिहास हो ही हित मोरा, काक कहाही कल कंठ कठोरा। हंसाही बकदा दौर चत कही, हंसी हाही मेला मेला ने खल बेमल बत कही। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कोई तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कबित रस के न राम पद नेहू, और तेने कहूँ सुखद हास रसेहू। भाषा भनत भोर मति मोरी, हंसबे जोग हंसे नहीं खोरी। जो ना तो कविता के रसिक हैं और ना जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्यरस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे लिए बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है। हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं श्री राम। प्रभु पद प्रीत न सामुझनी की, तेनहि कथा सुन लागहि फीकी। हरिहर पद रति मति न कोतर की, तेन कहूँ मधुर कथा रघुबर की। जिन्हें ना तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और ना अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि और श्री हरि के चरणों में प्रीत है और जिनकी बुद्धि को तर्क करने वाली नहीं है, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। राम भगति भूषत जिय जानी, सुनहि सुसज्जन सराह सुबानी। कभी न हो ही नहीं बचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्याहीनु। सज्जन गण इस कथा को अपने जी में श्री रामचंद्र जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ और ना वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ। बोले सियावर रामचंद्र की जय। गोस्वामी तुलसीदास की जय। आखर अर्थ अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण विविध प्रकारा। नाना प्रकार के अक्षर, अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भावों और रसों के अपार भेद और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं।
कहत विवेक एक नहीं मोरे, वो सत्य कहाऊं लिखे कागज कोरे। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है। यह मैं कोरे कागज पर लिख करके शपथ पूर्वक सत्य सत्य कहता हूँ। भगवान तुलसीदास की जय। संपूर्ण ज्ञान होने के बावजूद भी अपने आप को ज्ञानहीन बताना, बिल्कुल भी ज्ञान का अहंकार नहीं है। भानित मूर सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सो विचार सुन हाहि सुमति, जिनके विमल विवेक। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। बोलो गोसाई तुलसीदास की जय, बोलो सर्व संतन की जय, संत महिमा की जय।